दोस्तों आप बोल रहे थे ना सुबह में इंजेक्टर की पल्स और सेंसर चेक करने के लिए कोई है जुगाड़, तो एक छोटा सा जुगाड़ है, आता है काम में, पर आपको क्या लाना चाहिए तो ये बहुत काम की चीज है। तो ये पल्स और इंजेक्टर में पावर आ रही है कि नहीं है वो बता देगा, फायरिंग नहीं बता सकता, पावर आ रही है कि नहीं आ रही वो बताएगा। देखो ये मैंने पेट्रोल का इंजेक्टर लिया हुआ है, अब मैं ये टेस्टर लिया हूँ, यहाँ मैं इसको टच करता हूँ, देखो भाई बैटरी का पावर दे, देखो छोड़ दे बैटरी का पावर, हाँ छोड़ दे, अब लगा बैटरी में, देखो फिर ए साइड भी हो सकता है, देखो आपकी आपको आवाज आती होगी, जितनी बार इंजेक्टर टक टक करेगा उतनी बार ये बोलेगा भाई बैटरी का पावर ले ले, देखो ये बंद हो गया, अब बैटरी का पावर लगा, देखो ऐसे, देखो यहाँ से मेरा ये लड़का बैटरी का पावर दे रहा है, भाई बैटरी का पावर ले ले, ये बंद हो गया, ना रखते हो बैटरी का पावर दे, ये डीजल में भी काम करेगा ऐसे ही, मैग्नेट होगा बस छोड़ दे, मैग्नेट होगा तो ये काम करेगा टेस्टर, जहाँ पे मैग्नेट ऑल्टरनेटर है, इंजेक्टर हो गए अपने और सोल्वर लाइन स्विच हो गई, जहाँ जहाँ पावर जाने के बाद मैग्नेट होगा वहीं ये टेस्टर काम अच्छी तरह से कर रहा है। आपको किसी को लेना हो तो बोलना, क्योंकि काम बढ़िया करता है ये। देखो दोस्तों ये इंजेक्टर गाड़ी चालू है, ये मैंने लगाया, देखो कैद्यू ले लिया, लाइट बंद हो जाएगी, पास में ले गया लाइट चालू, अभी मैं कपलर निकाल लेता हूँ, अब मैं कपलर निकाल लेता हूँ, देखो हो गया बंद, अब मैं डालूंगा, हो गया चालू, देखो यहाँ जैसे ये भी अभी अपना ये टेस्टर है, इससे भी हम देख लेते हैं क्या क्या हो रहा है क्या क्या नहीं हो रहा है। मैंने एक नोब यहाँ पावर में अभी मैं अर्थिंग में लगा रहा हूँ, बैटरी अर्थिंग में लगा दी है, देखो ये वोल्ट में मैंने लिया, 13 वोल्ट पावर आ रहा है, अब मैं इसको इंजेक्टर में डालता हूँ, देखो 11 वोल्ट आठ आ रहा है ना, 12 वोल्ट आ रहा है अपना, ये दूसरे लोब में डाल रहा हूँ मैं बाजू में, देखो इसमें भी 12 वोल्ट आ रहा है, अभी मैं उसको ड्यूटी साइकिल पे लेता हूँ, देखो हेलो थोड़ा फ्रेश होते रहे फटाफट बैठ रहे सर, देखो अभी 1.7, 1.9, 8 ऐसे चल रहा है, देखो अभी इतना हो गया, जैसे रेट बदलेगा तो अपना पल्स बढ़ेगा ड्यूटी साइकिल पे रखने से। यदि मैं बाजू में लेता हूँ, देखो अभी 130 पीस आ रहा है, भाई रेट उधर देखो